सो हे गाइस, वेलकम टू इंडियन टेक भाई। आज की इस वीडियो में 20+ यूजफुल साउंड इफ़ेक्ट प्रोवाइड करने वाला हूं, जिससे आप अपनी यूट्यूब वीडियोस को और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बना सकते हो। और ये सारे साउंड इफ़ेक्ट कॉपीराइट फ्री हैं और इन सभी साउंड इफ़ेक्ट्स को आप डाउनलोड भी कर पाएंगे, जिनकी डाउनलोड लिंक मैं इस वीडियो के अंत में आपको बताने वाला हूँ। और सभी साउंड इफ़ेक्ट्स के साथ उनका नाम भी शो होगा, जिससे आप अपने पसंदीदा साउंड इफ़ेक्ट्स को इजीली डाउनलोड कर पाएँ। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं। तो अभी हमने सारे साउंड इफ़ेक्ट्स सुन लिए हैं, तो अब बताते हैं कि आपको ये सारे साउंड इफ़ेक्ट्स डाउनलोड कैसे करते हैं। तो दोस्तों, अभी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक टेलीग्राम का लिंक दिखेगा। उस लिंक को ओपन करने पर आप टेलीग्राम चैनल पर पहुंच जाएंगे। आप इस चैनल को ज्वाइन कर लीजिए और सारे साउंड इफ़ेक्ट्स डाउनलोड कर लीजिए। दोस्तों, ऐसे ही टैग वीडियोज़ के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इससे हमारा मनोबल बढ़ेगा और ये चैनल आपकी यूट्यूब जर्नी में बहुत हेल्प करेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन, बाय बाय।